नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम मनीषा भरानी है और इजी स्नैक्स चैनल में आपका स्वागत है। गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। गर्मियों में अगर ठंडा मिल्क शेक पीने को मिल जाए तो मजा आ जाए। आज मैं आपको शाही ड्रिंक की रेसिपी सिखाने वाली हूँ। इसे बनाने की सामग्री हमारे घर पे बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। मैंने खरबूजे की बीज, जिसे मेलन सीड्स भी कहा जाता है, उसे मैंने 1 घंटा पानी में भिगो दिया था। ये देखिए दोस्तों, ये इस प्रकार से भीग जाता है और भीगने के बाद ये थोड़ा फूल जाता है। मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और उसके अंदर मैं ये 2 टेबलस्पून भिगोए हुए खरबूजे के बीज डाल देती हूँ। 1 टेबलस्पून पिस्ता, 2 स्कूप वेनिला आइसक्रीम, 1 कप दूध, जो 200 ml का मेजरिंग कप है वो नाप से मैंने 1 कप दूध लिया है। 2 टेबलस्पून शक्कर। शक्कर का नाप आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज्यादा ले सकते हैं। 4 से 5 बर्फ के टुकड़े। ये मिल्क शेक अगर ठंडा होगा तो पीने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। अब मैं मिक्सी को बंद कर देती हूँ और इसे मैं चर्न कर लेती हूँ। हमारा सारा मिश्रण ग्राइंड हो चुका है। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। उसके ऊपर मैं बारीक कटे हुए बादाम, बारीक कटे हुए पिस्ता और थोड़ी सी सूखे हुए गुलाब की पंखुड़ियां डाल देती हूँ। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो ही आप इस पे ऐड कीजिए। हमारा टेस्टी, यम्मी और गर्मियों में ठंडक देने वाला ड्रिंक बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ जरूर शेयर करिए।